छोटे बच्चे को हिचकी आती है बार बार तो आपको क्या करना चाहिए। देखिए जब छोटा बच्चा जो है दूध पीता है तो वो नली में चली जाती है, आहार नली में, तो जिसकी वजह से बच्चों को हिचकी आती है। तो सबसे पहले बच्चे को कंधे पे लेकर उसे डकार दिलाएं। कुछ टाइम तक डकार दिलाते दिलाते हल्का सा वॉक करें बच्चे को कंधे पे लेकर, तो हिचकी शांत हो जाएगी। या फिर पूरा दिन बच्चे को हिचकी आ रही है, बच्चा बहुत परेशान है, तो आप एक बार अपने डॉक्टर को भी दिखाएं। लेकिन इन हिचकी आना जो है छोटे बच्चे को ये नॉर्मल होता है। बच्चा हमेशा दूध पीता है जिसकी वजह से बच्चे को